बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम सरमा का आगाज़ हो चुका है। मौसम सरमा की आमद के साथ ही नज़ला ज़ुकाम फ्लू का सीज़न भी शुरू हो जाता है। बड़े छोटे, औरत मर्द, किसी को भी नज़ला ज़ुकाम हो सकता है। मौसम की तब्दीली की वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के वायरस, बैक्टीरिया, मौसम की ठंडक, सर्द हवाएं और एलर्जी नज़ला ज़ुकाम और दीगर बीमारियों का बायस बनते हैं। तो ऐसे में एहतियात और इलाज दोनों लाज़िम होते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ एहतियाती तदाबीर के बारे में बताऊंगा जिन पर अमल करके आप नज़ला ज़ुकाम फ्लू से महफूज रह सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको कुछ चीज़ों के इस्तेमाल के बारे में बताऊंगा कि अगर आपको नज़ला ज़ुकाम फ्लू हो जाए तो उन चीज़ों के इस्तेमाल से आपको नज़ला ज़ुकाम फ्लू में काफ़ी फ़ायदा होगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ में बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हेल्थ से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हैं वो आपको मिलती रहें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एहतियाती तदाबीर की जिन पर अमल करके आप नज़ला ज़ुकाम से महफूज रह सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे आपने ठंडा पानी पीना छोड़ दें। ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना। अगर नज़ला ज़ुकाम खांसी है तो नीम गर्म पानी पिएं। अगर नज़ला ज़ुकाम खांसी फ्लू नहीं है तो फिर ताज़ा पानी पिएं। उसके बाद कोल्ड ड्रिंक्स और ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर दें। आइसक्रीम, ठंडी, खट्टी, तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। ठंडे पानी से नहाना बंद कर दें। नज़ला ज़ुकाम की सूरत में दूध, दही, घी, मक्खन, आलू, केला या कोई भी वो चीज़ जो बलगम बनाती है उसका इस्तेमाल ना करें। दूध की जगह पर दूध पत्ती, चाय और कहवा इस्तेमाल करें। इसके अलावा बिला वजह घर से बाहर ना जाएं, या अगर आपने सफ़र करना है, बाइक पर सफ़र करना है तो सफ़र करते वक्त मुंह पर मास्क पहने ताकि ठंडी हवा, धुआं, डस्ट वगैरह सांस के साथ अंदर ना जाए। ये थी कुछ एहतियाती तदाबीर। इन पर अमल करके आप नज़ला ज़ुकाम से महफूज रह सकते हैं। तो अब कुछ घरेलू इलाज के बारे में बात करते हैं कि अगर आपको नज़ला ज़ुकाम फ्लू हो जाए तो क्या करना चाहिए। नज़ला ज़ुकाम होने की सूरत में देसी मुर्गी का शोरबा, बकरे के गोश्त का शोरबा लेकिन गोश्त चर्बी के बगैर हो, इसके अलावा चने का शोरबा इस्तेमाल करें। इसके अलावा रोज़ाना एक मुट्ठी भुने हुए चने इस्तेमाल करें, वो खाएं और चने खाने के बाद 1 घंटा पानी नहीं पीना। इसके अलावा अदरक की चाय पी सकते हैं। अदरक का रस निकाल कर शहद में मिक्स करके वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कहवा की बात करें तो 4 से 5 दाने लौंग के ले लें। 1 इंच का टुकड़ा जो है वो दालचीनी का ले लें। 1 इंच टुकड़ा जो है वो मलट्ठी का ले लें और छोटा सा टुकड़ा तकरीबन 1 इंच का ही अदरक का ले लें। 2 कप पानी ले लें और वो पानी किसी बर्तन में डालकर चूल्हे पर रखें और ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, दालचीनी, मलट्ठी, अदरक और लौंग, ये उसमें पानी में डाल दें। अब इसको बॉयल करें। जब बॉयल करने के बाद पानी 1 कप रह जाए तो इसको उतार कर नीम गर्म होने का इंतज़ार करें। जब वो नीम गर्म हो जाए तो इसमें 1 चम्मच शहद का मिक्स कर लें और आधा लीमू निचोड़ कर पी लें। ये कहवा पीने से इंशाल्लाह आपको नज़ला ज़ुकाम फ्लू से फ़ौरी अफाका हो जाएगा। इस कहवा को 4 से 5 दिन में किसी भी टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं या नज़ला ज़ुकाम ठीक होने तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तबीयत ज़्यादा ख़राब हो तो आप अपने डॉक्टर से मशवरा करें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।